अस्सलाम मैं हूं रमन। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओएससी ऑटोज। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आप देख रहे हैं ये मोटरसाइकिल जो है 2022 मॉडल है, लेकिन ये जो है आधे रेस पे जो है इसका इंजन आवाज़ करता है और ऐसे महसूस होता है कि ये मोटरसाइकिल नॉकिंग कर रहा है। तो आज इसी का सोल्यूशन आपको बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि ये आवाज़ किस वजह से होता है और ये आवाज़ किन किन चीज़ों में होता है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। काइंडली मेरी गुजारिश है, अगर मेरे इस चैनल पे न्यू व्यूवर आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो सबसे पहले मैं इस गाड़ी को स्टार्ट करता हूं। स्टार्ट करके आपको इसका आवाज़ भी चेक कराता हूं। तो आप पहले इसका आवाज़ सुने, फिर आगे बात करते हैं जी। फोन करके आप रहे हैं। तो आपने इसका आवाज़ सुना है, बिल्कुल ही ठक ठक की आवाज़ आ रही है। जैसे ही आप आधी रेस पे जो है आधी रेस पे रखोगे इस इंजन को, तो ये ठक ठक का आवाज़ कर रहा है। तो ये आवाज़ क्यों होता है और किस वजह से होता है, ये सारी डिस्कस इसी वीडियो में हम करेंगे। और पहले हम इसका इंजन जो है वो डिसअसेंबल करेंगे। डिसअसेंबल करके आपको एक एक चीज़ समझाएंगे कि इसमें क्या मसला था और किस वजह से ये आवाज़ कर रही थी। तो सबसे पहले मैंने ये आप देख सकते हैं इसका इंजन जो है वो मैंने डिसअसेंबल कर लिया है मुकम्मल। और इसका जो गियर गुच्छा है वो मैंने डिसअसेंबल नहीं किया, क्योंकि इसमें काम ही नहीं है। तो ये मैंने डिसअसेंबल नहीं किया और सिर्फ जो जिन पार्टों में मुझे काम है वो मैंने डिसअसेंबल कर लिए हैं। और ये आप देख सकते हैं ये वेट मेरे पास पड़ा है। इसको हम वेट भी बोलते हैं, बिगिन भी बोलते हैं। और ये भी हमें चेक करना होता है। जो आवाज़ कर रहा था इनमें भी मसला हो सकता है, क्लच बक्स से भी मसला हो सकता है। तो ये सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में देंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये इसका रिंग पिस्टन है। रिंग पिस्टन की टॉप वाली साइडें जो हैं वो बिल्कुल ही डैमेज हो गई हैं, दोनों तरफ से आप चेक कर सकते हैं। और ये आपको क्लच बक्सा भी मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि क्लच बक्से के अंदर भी मसला होता है। और ये संट कड़ा मैं निकाल कर आपको क्लच बक्सा जो है एक दफ़ा चेक करा देता हूँ। तो ये देख सकते हैं जो संट कड़ा इसके अंदर झरी मार जाता है, जो डैमेज हो जाता है, साइडें से झरी लग जाती है, ये बिल्कुल ही सही है, इसमें कोई काम नहीं है, ना ही इसकी वजह से आवाज़ कर रही थी। तो अब ये वेट पड़ा है, वेट चल के हम खोलते हैं। तो ये वेट मैं लेके आया हूँ इंजीनियर वर्कशॉप वाले के पास, जो खराद वाला होता है। तो ये सबसे पहले मैं इसी को खोलूँगा और खोल के सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में दूंगा कि इसकी कनेक्ट रॉड की पेन डैमेज हो गई है तो हम इस कनेक्ट रॉड को चेंज कर देंगे। अगर इसकी कनेक्ट रॉड डैमेज नहीं है तो हम दोबारा इसी को ही सेट कर देंगे, जस्ट सिर्फ इसमें बेरिंग न्यू डालेंगे। तो जो पिस्टन डैमेज होता है तो वो भी इसी बिगिन की वजह से डैमेज हो जाता है। जब बिगिन इसका ख़त्म हो जाता है या कनेक्ट रॉड की जो प्ले हो जाती है, वो उसी वजह से जो है पिस्टन भी डैमेज हो जाता है टॉप साइडों से। तो ये मैं बिगिन खोल रहा हूँ। बिगिन खोलने के बाद जो है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि अगर आपकी गाड़ी में ये अब मसला आ रहा है तो आप क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये मैं आपको क्लियर कर दूं, ये आवाज़ तब होता है जब हम गाड़ी का जो कारपेटर है उसको खोलकर उसकी लेवल कम कर देते हैं, या करंट का मसला होता है, करंट सही नहीं आता, तो उस टाइम भी ये मसला करती है। और इसकी जो हेड है, जो वाल हैं, उसकी गेडें जो है वो ख़त्म होती है, तो उस वजह से भी आवाज़ करती है। अगर आपकी बाइक में ये मसला आ रहा है तो सबसे पहले आपने करंट भी चेक करना है और इसकी कारपेटर खोल के इस कारपेटर की एवरेज जो होती है वो भी सेट करनी होती है। और फिर आपको हेड खोल कर ही जो है वहाँ गाइड चेक करनी होती है। अगर वो गाइड ख़राब हो तो वो भी आपने चेंज करनी होती है। तो आपने ये देख सकते हैं ये जो आवाज़ कर रहा है ये जस्ट और जस्ट सिर्फ इसी कनेक्टर रॉड की वजह से आवाज़ कर रहा था, जो आधी रेस पे आवाज़ कर रहा था। 50 की स्पीड में चलाते थे तो ये आवाज़ करना शुरू हो जाता था। तो इसी की जो पेन की एक साइड है वो
बिल्कुल ही डैमेज हो गई। इसके ऊपर आप देख सकते हैं झरी लगी हुई है। ये मैं जो कनेक्ट रॉड है ये चेंज करूँगा। इसी में जो मैं इस्तेमाल करूँगा वो किरोन कंपनी की करूँगा। तो आप ये इसकी कनेक्ट रॉड जो है ये आप चेक कर सकते हैं। पिन मैंने ऑलरेडी आपको दिखाई है उसके अंदर कितनी झरी लगी हुई है। और ये कनेक्ट रॉड भी आप चेक करें कि इसके अंदर भी कितनी झरी लग गई है। ये भी जो है आपने चेंज करनी होती है कनेक्ट रॉड। जो है आपने किरोन की लेके ही डालनी है, वो बिल्कुल ही बेस्ट होती है। अगर उसमें मसला आता है तो वो क्लेम भी हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और आपको ऑलरेडी बता भी दिया है, ये जो आवाज़ था ये जस्ट कनेक्ट रॉड का ही आवाज़ था। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।